हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज गाइस मैं जा रहा हूँ कोरापुट स्टेशन से भुवनेश्वर, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग ब्लॉग होने वाला है। आपको थोड़ा बहुत दिखाएंगे, तो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना एकदम ना भूलें। ठीक है, देखते रहिए। गाइस आप देख रहे हैं जो कि ये मलकानगिरी का बस स्टैंड है। देखिए सामने पे है माल्यवंत होटल। यहाँ पे बहुत सारे बस भुवनेश्वर के लिए, कटक के लिए और गजपति के लिए, संबलपुर के लिए, हर जगह का बस यहाँ पे, उड़ीसा का हर जगह जाता है ऐसे बस। ठीक है, तो ये मलकानगिरी का बस स्टैंड है। यहाँ से मैं आज जाने वाला हूँ जयपुर, क्योंकि जयपुर से मुझे ट्रेन पकड़ के जाना है भुवनेश्वर। ठीक है, तो यहाँ से आप टिकट भी प्राइवेट बस के लिए टिकट कर सकते हो और गवर्नमेंट बस के लिए भी टिकट कर सकते हो। तो अब देखते रहिए। और सामने पे है एक पहाड़, वहाँ पे मल्लिकेश्वर मंदिर है, वहाँ पे आपको घुमाएंगे। तो अभी मेरे पास टाइम नहीं है, जब होगा आपको देखेंगे। इस बस में मैं जा रहा हूँ जयपुर, तो थोड़ा बहुत आपको दिखा हूँ मलकानगिरी बस स्टैंड से जयपुर, क्योंकि मलकानगिरी से जयपुर जाने के लिए कोई ट्रेन का सुविधा नहीं है, इसलिए मुझे बस से जाना पड़ रहा है। ठीक है, तो जयपुर से मुझे जाना है क्या कोरापुट स्टेशन, क्योंकि कोरापुट स्टेशन आधे घंटे में मैं बस से बहुत जल्द पहुंच सकता हूं, क्योंकि वहां से जयपुर से कोरापुट जयपुर स्टेशन जो है वहां पे थोड़ा टाइम लगता है। इसलिए गाइज आप लोग जयपुर से बस पकड़ के आपको कोरापुट जाना है, क्योंकि कम समय में आप कोरापुट पहुंच जाओगे। ठीक है, तो इस वीडियो पे मैं आपको कुछ ना कुछ आपको जानकारी देता रहूँगा। आपको देखते रहिए और सपोर्ट करते रहिए, और कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो अच्छा लगे तो कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना एकदम ना। गाइस देख सकते हो मलकानगिरी बस स्टैंड का आहार केंद्र यहाँ पे है। यहाँ से आप आहार खा सकते हो। ठीक है, 5 रुपये दे के आप यहाँ से खा सकते हो। तो हमारा बस अभी चलना शुरू हो गया, हम जा रहे हैं। और आशा करता हूँ आपके लिए और मेरे लिए इस सफ़र अच्छा हो, क्योंकि आप लोग को मैं थोड़ा बहुत आपको दिखाएंगे इस ब्लॉग में। तो जितना होगा आपको दिखाएंगे और आप लोग सपोर्ट करते रहेंगे, क्योंकि दोस्तों आप लोग जब सपोर्ट करते रहोगे तो क्या होगा, मुझे मोटिवेट मिलेगा और मैं आपके लिए बहुत अच्छा ब्लॉग लेकर आऊँगा। तो आप लोग का सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, तो सपोर्ट करते रहिए।
हो कोरापुट स्टेशन, देख सकते हो बाहर का जो व्यू, ठीक है। तो देख सकते हैं कोरापुट जंक्शन लिखा है और यहाँ से बाहर का थोड़ा आपको दिखाएंगे और आप देखते रहिए और सपोर्ट करते रहिए। आशा करता हूँ इस ब्लॉग आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। तो देखते रहिए। गाइस मैं अभी कोरापुट स्टेशन के अंदर घुस चुका हूँ, देख सकते हो। अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ और आपको थोड़ा बहुत दिखा रहा हूँ व्यू। आप देखिए और मज़ा उठाइए, क्योंकि कोरापुट बहुत ही अच्छा प्लेस है और नेचुरल ब्यूटी यहाँ पे देखने को मिलता है और आसपास में चार और पहाड़ है और यहाँ पे बहुत ही अच्छा प्लेस है, ठीक है। आप आ सकते हो घूमने के लिए और यहाँ का मज़ा उठा सकते हो। तो आप देखते रहिए और थोड़ा बहुत मज़ा उठाइए। गाइस आप देखिए मेरे पीछे जो ये स्टेशन है और यहाँ पे बैठने के लिए जगह है, बैठ सकते हो। वेटिंग रूम तो साइड पे है, इस साइड में है वेटिंग रूम, आपको यहाँ से देख सकते हो। साइड में बहुत सारा वेटिंग रूम है और कोरापुट स्टेशन बहुत नीट एंड क्लीन है, बहुत ही अच्छा स्टेशन। यहाँ पे रुक सकते हो, वहाँ से आप अच्छे से सफ़र भी कर सकते हो, ठीक है। आप देखते रहिए। गाइस मैं फाइनली पहुंच चुका हूं भुवनेश्वर स्टेशन। तो इस ब्लॉग आपको कैसे लगा तो आप ज़रूर फीडबैक देना, क्योंकि आपका फीडबैक बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपका फीडबैक के हिसाब से मैं और बहुत अच्छे वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो आप सपोर्ट करते रहिए और इस वीडियो को जितना हो सके आपको फ्रेंड और आपका रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए, ठीक है। देखते रहिए और मज़ा उठाइए। थैंक यू सो मच।